हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे तवा पिज़्ज़ा। ये है चिकन पिज़्ज़ा। इसे बनने में 10 मिनट भी टाइम नहीं लगेगा, 8 से 9 मिनट में ही बन के रेडी हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा इजी रेसिपी है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। हम इसे विदाउट ईस्ट बनाएंगे, विदाउट ओवन बनाएंगे, डायरेक्ट तवे पे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक बोल में हम डालेंगे 4 टेबलस्पून खट्टी दही, डालेंगे हम 1 पिंच सॉल्ट और हाफ टी स्पून शुगर, और इसके साथ डालेंगे हम 4 टेबलस्पून वेजिटेबल ऑयल, और फिर डालेंगे 1 पैकेट इनो, कोई सा भी फ्लेवर चल जाएगा। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम 4 बोल मैदा और अच्छे से मिला लेंगे। देखिए हाथों की मुट्ठी में आनी चाहिए। अब थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और एक स्टिकी डो हमें चाहिए, बहुत ज़्यादा स्टिकी है। थोड़ा सा हाथों में ऑयल लगाएंगे और 7 से 8 मिनट के लिए अच्छे से हम मसल लेंगे। फिर इसे ढक के रखेंगे मिनिमम आधे घंटे के लिए। 1 से 2 घंटा अच्छा रहता है। फिर इसका सारा एयर बबल हम निकाल लेंगे, अच्छे से हम मसल लेंगे और हाथों में थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा सा मैदा डालेंगे, क्योंकि ये अभी भी स्टिकी ही रहेगा। और आपको जितना चाहिए आप थोड़ा सा ले लें, बाकी का आप ढक के रख दें अच्छे से। इस डो को आप 10 से 12 दिन तक स्टोर करके रख सकते हो फ्रीज़र में। अब एक पैन ले लिया है, अच्छे से ऑयल से हमने ग्रीस कर दिया है। ऊपर डालेंगे डो और हाथों की मदद से फैला देंगे। इसे बेलने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके ऊपर डालेंगे 2 टेबलस्पून पिज़्ज़ा सॉस। ये होममेड है। इसकी रेसिपी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चाहो तो मार्केट से ले सकते हो। ऊपर डालेंगे वेजिटेबल। मैंने लिया है कैप्सिकम और अनियन, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। मैंने चिकन लिया है। चिकन को मैंने स्मॉल पीसेस में कट करके सॉल्ट और हल्दी डाल के फ्राई कर लिया है नॉर्मल ऑयल में। और उसे ऊपर से डालने के बाद ऊपर से हम चीज़ डालेंगे। मैंने चीज़ क्यूब लिया है, ऐसे ग्रेट करके डाल रही हूँ, आप चाहो तो स्लाइस भी ले सकते हो। अब इसे बेक करना है, डायरेक्ट तवे में ही हम बेक कर रहे हैं। ढक देंगे एकदम लो फ्लेम पे। 7 से 8 मिनट में ये बनके रेडी हो जाता है। तो पिज़्ज़ा पका या नहीं ये चेक करने के लिए बॉटम से चेक करना पड़ेगा। अगर थोड़ा सा गोल्डन हो गया है और क्रिस्पी हो गया है तो ये बनके रेडी है। और ऊपर से वेजीज भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। आप इसके ऊपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक भी डाल सकते हो और ऑरिगेनो भी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। घर में ही आप इतनी इजीली पिज़्ज़ा बना पाओगे विदाउट ओवन, और कोई भी झंझट नहीं। डायरेक्ट तवा पे ही ये बनके रेडी हो जाएगा। और घर पे बन रहा है तो हेल्दी भी बहुत बनेगा। और आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।